हाय हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और आप लोगों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हैप्पी होली। और 2 दिन से मेरा कोई वीडियो भी नहीं आया क्योंकि मैं होली में बहुत बिजी थी। बच्चे भी आ गए थे, मेरी बेटी भी आ गई है हॉस्टल से, जो उसी लोगों में सब मैं बहुत बिजी थी इसलिए नहीं आया। तो सोचा चलिए आप लोगों को आज हैप्पी होली बोल दूँ। और मैंने कुछ सामान भी मंगाया है तो मैंने सोचा आप लोगों के सामने अनबॉक्सिंग करूँ उसकी। तो चलिए आइए देखते हैं मैंने क्या मंगाया है और किसके लिए मंगाया है। तो मैंने ये देखिए, मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है और चलिए मैं देखते हैं ये क्या चीज़ है। और ये देखिए, ये स्कूल बैग है जो मैंने अपने बेटे के लिए मंगाया है। और आइए देखते हैं इसमें क्या खासियत है। ये देखिए, यहाँ जिप दिया गया है। ये चौड़ा करने के लिए है ऐसे, या पतला कर सकते हैं जैसा हो। और इसमें जो है ये एक रेन कवर है जो ऐसे इसको लगाएंगे बारिश वारिश में बचने के लिए। तो ये बिल्कुल कवर हो जाएगा इससे, तो बारिश में जो है भीग। तो ये मुझे अच्छा लगा तो मैंने सोचा चलो मंगा ही लेते हैं, अब सेशन भी शुरू होने वाला है तो ये मंगा लिए। और एक ये मैंने मंगाया है अमेज़ॉन से। तो इसकी तो अनबॉक्सिंग हो चुकी है क्योंकि मेरी बेटी को रहा नहीं गया। ये मैंने अपने लिए मंगाया है इसलिए उसने खोल दिया। तो आइए आपको दिखाई देती हूँ। और ये देखिए, ये गले का, लाइए पहन के देखते हैं। ये देखिए, और चलिए बताइएगा कैसा लगा आप। और ये मैं आ गई किचन में। मुझे दही बड़े बनाने हैं जो मैं दाल पीस लूँगी अब। और ये देखिए दाल पीस लिया। और अभी बिजली चली गई थी इसलिए मुझे लेट हो गया थोड़ा। तो बिजली आई है तो फटाफट मैं ये काम कर लूँगी तो सही रहेगा। उसके बाद जब टाइम मिलेगा तब बनाऊँगी। और आप लोगों की होली कैसी रही ज़रूर बताइएगा कमेंट में। आप लोगों ने क्या क्या बनाया और क्या क्या किया, कैसे होली मनाई, ये सब ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और चलिए अब मैं वीडियो ख़त्म करती हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है। और सबको होली की शुभकामनाएं। फिर मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में फिर। और ये